जागी रोड रेलवे ट्रैक पर मिला अज्ञात शव। जांच जारी। आज सुबह जागी रोड और आजुरी रेलवे स्टेशन के बीच एक अज्ञात व्यक्ति का शव बरामद हुआ है। मृतक की उम्र लगभग 30 से 35 वर्ष बताई जा रही है। उसकी लंबाई 5 फीट 3 इंच है। बाल काले हैं और उसने काले ट्रैक पैंट और शर्ट पहन रखी थी। जागी रोड रेलवे थाना प्रभारी रजनीकांत भाराली ने जानकारी दी कि शव को मोरीगांव के शहीद तिलक, हेमराम और गुणभीराम सिविल अस्पतालों के शव गृह में 72 घंटे के लिए रखा जाएगा ताकि कोई पहचान कर सके। फिलहाल शव की शिनाख्त नहीं हो पाई है और पुलिस मामले की जांच में जुटी है। यदि किसी के पास इस व्यक्ति से संबंधित कोई जानकारी हो तो कृपया निकटतम पुलिस स्टेशन से संपर्क करें।